सत श्री अकाल दोस्तों, नमस्कार, आदाब, वेलकम टू गुरु नानक केयर्स। आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। द स्ट्रेट टॉक सीरीज को आगे कंटिन्यू करेंगे। सीधी बात जो श्रृंखला चल रही है, नेक्स्ट एपिसोड आज का बहुत महत्वपूर्ण रहेगा। टॉपिक दैट इज जो मुझे मिला, नेक्स्ट रिक्वेस्ट आपने भेजी थी, दैट इज अबाउट पेट में गैस बहुत बनती है, अफारा हो जाता है। ठीक है, तो मैंने इसको जनरलाइज कर दिया है। जो सिम्टम्स आपने भेजे हैं उसकी बात करेंगे, उसके साथ जुड़ते हुए बेशुमार सिम्टम्स हैं दोस्तों, इसमें इतने लक्षण हैं। आप मानेंगे पहली बात तो हम में से हर किसी को ये दिक्कत रहती है, कभी ना कभी जरूर आई होगी, लेकिन अगर बार बार रहती ना, क्रॉनिक हो गई है, जैसे हर बार होगी, बिना किसी कारण से भी हो जाती है, देयर आर सो मेनी रीजंस विल कम आउट। तो उसकी बात करेंगे, क्या लक्षण है और क्या होम्योपैथिक दवा है। सीधी बात है, विल स्ट्रेट कम टू द सिम्टम्स पार्ट। ठीक है, पेट में गैस आ रहा है, इसमें विल कवर अप, जैसे डकार बहुत आते हैं, बर्ब्स की बात करेंगे, बेल्चिंग भी कॉलिक हो जाता है, पेट में दर्द रहता है, इंटेस्टाइनल कॉलिक, जैसे आंतड़ियों में दर्द, आंतों में दर्द रहता है, बिकॉज ऑफ अगेन फ्लैचुलेंस, गैस बहुत बनती है। ठीक है, फ्लेटस पास होता है, नीचे से गैस बहुत निकलती है, कई लोगों के तो बहुत ज्यादा पास होती है और इट इज वेरी डिस्टर्बिंग, राइट। और इस वजह से ना, अच्छा, कई बार सिम्टम्स रहते हैं कि रंबलिंग से साउंड्स आती हैं, गड़ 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 की आवाज आती है पेट में, वो भी सिम्टम लेंगे। आइए शुरू करते हैं, लेट अस स्ट्रेट अवे कम टू द सिम्टम्स। दोस्तों, लक्षण लेने से पहले ना मैं आपको वैसे इन जनरल आपको एडवाइस दूं, लाइक 4 इंपॉर्टेंट होम्योपैथिक दवाएं ऐसी हैं जो कि हमारे पास हर समय होनी चाहिए, हर घर में होनी चाहिए। पेट के साथ लिंक्ड, अगर जैसे वी कॉल इट डिसऑर्डर्ड स्टमक, जैसे ना बदहजमी है, हजम नहीं हो रहा है, गैस बनती है, डकार आते हैं, जलन होती है, इन जनरल 4 इंपॉर्टेंट मेडिसिन है, नोट कीजिएगा। कार्बोवेज द नंबर 1 मेडिसिन, कार्बोवेज के साथ चाइना, राइट। 3rd इज लाइकोपोडियम एंड 4th इज नक्स वोमिका। ये 4 दवाएं तो जैसे ना रामबाण है हमारे पास टू ट्रीट ऑल काइंड्स ऑफ इंटेस्टिनल डिसऑर्डर्स, स्टमक डिसऑर्डर्स। पेट में गड़बड़ है किसी प्रकार की, कहाँ यूज करनी है आगे सिम्टम्स में क्लियर हो जाएगी। हाँ, लेकिन ये 4 दवाएं काम आती हैं। सबसे पहले सबसे महत्वपूर्ण और बहुत ही कॉमन सिम्टम लेते हैं, दैट इज पेट में ना गैस बहुत ज्यादा बनती है। जैसे कुछ भी खा लिया, स्पेशली जब खाना खाया, ईटिंग आफ्टर, है ना, कुछ खाना खाने के बाद पेट में बहुत ज्यादा गैस बनती है, डिस्टेंशन हो गया, पेट गुब्बारे जैसा फूल गया। दोस्तों, चारों दवाएं यही काम आती हैं। कार्बोवेज इज देयर। अच्छा, यहाँ ना वी कैन डिस्टिंग्विश ऑल्सो, कार्बोवेज कहाँ देंगे, जैसे ना गैस का, जैसे ना हैवीनेस, भारापन महसूस होता है पेट में, नाभि के ऊपर ऊपर रहता है, ज्यादा खाना खाने के बाद रह रहा है, विल टेक कार्बोवेज 30 में ले सकते हैं। अगली बार ना पूरा पेट सूज गया, गुब्बारे जैसे फूल गया, खाना खाने के इमीडिएटली बाद, आफ्टर दैट, है ना, पूरा पेट सूज गया, द होल स्टमक इज डिस्टेंडेड, ब्लोटेड, गुब्बारे जैसा। चाइना, बहुत ज्यादा गैस बनती है, चाइना वहां मदद करती है। नाभि के नीचे अगर हैवीनेस रहती है खाना खाने के बाद, जलन भी होती है, गैस, खट्टे डकार, ऐसा कोई सिम्टम रहता है, लाइकोपोडियम कैन हेल्प अस हियर। अगर ये गैस बनती है, पेट ज्यादा फूलता है खाना खाने के बाद, और कब्जी भी रहती है ना, स्टूल पास नहीं होता कई बार, नक्स वोमिका वहां काम करती है। तो चारों दवाएं अपने पास रखें। 30C इज आइडियल टू बिगिन विद। दोस्तों, एक ना ऐसी कंडीशन रहती है कि जैसे ना पेट में स्पाजम्स उठ रहे हैं, मरोड़ उठते हैं, बहुत दर्द करते हैं, पेनफुल स्पाजम्स हैं फर्स्टली। सेकेंडली हार्ट बर्न, तेजाब बनता है, यहाँ एसिड महसूस होती है इन द चेस्ट, इसोफेगस, फूड पाइप में यहाँ ना जलन महसूस होती है। एंड थर्डली, जैसे ना तेजाब के जैसे भरे डकार आते हैं, एसिड इरेक्टेशंस, बर्ब्स आते हैं, बहुत ज्यादा आते हैं। क्या करते हैं हम नॉर्मली, हमें मालूम है कुछ खा लेंगे तो आराम मिलेगा। अगर ऐसा सिम्टम है, कुछ खा लिया तुरंत आराम मिलेगा इन सिम्टम्स में से, लेकिन 2-1 घंटे बाद फिर वही सिम्टम्स दोबारा आ जाएंगे। एक कॉमन लक्षण रहते हैं। सिंगल इंपॉर्टेंट मेडिसिन दैट कैन हेल्प, कोनियम। कोनियम अगेन 30C में लें, 1 या 2 डोजेस सफिशिएंट है, सब सिम्टम से राहत मिलती है। अच्छा, कोनियम की बात चल रही है तो ये भी बताऊं, कई बार ना पेट अफारा हो जाता है, फूल जाता है, लेकिन दूध पीने के बाद, स्पेशली आफ्टर मिल्क, अगर डिस्टेंशन रहती है स्टमक में, अगेन कोनियम कैन हेल्प अस। 30C सिंगल डोज कैन हेल्प। कई बार ना ऐसी स्थिति भी रहती है, कंडीशन आती है, जब हमारा पेट ना जैसे फुलनेस है, भरा पड़ा है, कुछ भी खा लिया, थोड़ा खाया, भूख लगती है, थोड़ा खाया, लेकिन अर्ली सैटिस्फैक्शन वी कॉल, हैवीनेस, फुलनेस की सेंसेशन, भर गया पेट और नहीं खाना, फुलावट में आ गया, गैस बनती है, कुछ खा लिया, लाइकोपोडियम। लाइकोपोडियम 30C दिन में 2 बार ले सकते हैं। एंड सेकेंड इंपॉर्टेंट मेडिसिन इज चाइना, अगेन चाइना 30C कैन हेल्प अस।
पेट में ना मरोड़ उठते हैं, क्रैम्पिंग पेन्स, क्रैम्प्स उठते हैं पेट के अंदर, पेन्स होती हैं और साथ में लूज मोशन लगे हैं। डायरिया अगर साथ में लिंक्ड है ना, अगर ऐसा सिम्टम है, आर्सेनिक एल्बम कैन हेल्प अस। 200 सी में 1 या 2 डोजेज दें, तुरंत आराम आएगा। कई बार दोस्तों हमारा स्टमक एरिया, ये जो पोर्शन है स्टमक का, ये ठीक रहता है, लेकिन इंटेस्टाइन्स में हमें खुद महसूस होता है कि जैसे ना आंतों के अंदर गैस भर गई है बहुत ज़्यादा, जैसे ना हैवीनेस है, ब्लोटिंग है, लेकिन बिलो द नेवल, नाभि के नीचे इंटेस्टाइनल एरिया में लाइकोपोडियम हेल्प करती है। याद रखिए 30 दिन में 2 बार। और अगर यही गैस अगर ऐसी बन रही है इंटेस्टाइनल एरिया में, आंतों में भरी पड़ी है और वो दर्द करती है, इफ द पेन इज देयर अलोंग विद इट, ये अगर सिम्टम में लक्षण है ना, तो लैकोसिस सिंगल डोज दें। लैकोसिस 30 सी में एक डोज सफिशिएंट रहती है। वी कैन ऑल्सो ऐड बेराइटा कार्ब टू इट। 30 सी में उसको हम रिपीट कर सकते हैं बेराइटा कार्ब को। याद रखिएगा लक्षण, अगर गैस बनती है आंतों में और वो दर्द कर रही है। दोस्तों जैसे हमारी उम्र बढ़ती है ना, तो हाजमा कमज़ोर होना स्वाभाविक है। आपने देखा होगा जैसे बड़े बुजुर्गों में ना बदहजमी के सिम्टम्स रहते हैं इन दी एल्डरली। हाजमा कमज़ोर होता है, गैस बहुत बनती है पेट में और गैस पास बहुत होती है नीचे से ना, जैसे फ्लैटस बहुत बनता है, पास होता है। अगर ऐसा रहता है बुजुर्गों में, बदहजमी है, गैस बनती है और फ्लैटस बहुत पास होता है, गैस पास होती है, 2 इंपॉर्टेंट मेडिसिन। फर्स्ट इज फास्फोरस, बहुत इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स हैं इसके मेडिसिन के। फास्फोरस 30 सी में हम दे सकते हैं, जस्ट अ कपल ऑफ डोजेस आपको रिलीफ मिलेगा। सेकेंड इंपॉर्टेंट मेडिसिन इज कार्बोलिकम एसिडम, कार्बोलिक एसिड जिसे हम कहते हैं। अगेन 30 सी में वी कैन यूज इट, जस्ट अ कपल ऑफ डोजेज, ज़्यादा देने की जरूरत नहीं पड़ती। बुजुर्गों में आराम आता है, रिलीफ मिलता है, इस सिम्टम से आराम आएगा, राहत मिलेगी। कई बार ना हमने कोई ऐसा फल खा लिया, कुड बी एनीथिंग, लेकिन फ्रूट खाने से बहुत ज़्यादा गैस बनी और फ्लैटस के रूप में जैसे गैस पास होती है। सिंगल मेडिसिन चाइना याद रखें। अगर जैसे बार बार हो रहा है, क्रॉनिक हो गया, हर बार फ्रूट खाने से गैस बनती है, पास होती है, 30 सी में 2-3 डोजेज दें, ठीक हो जाएगा। अच्छा, जैसे रंबलिंग साउंड है ना, ऐसी साउंड्स भी आती हैं, कभी आपको महसूस हुआ, कभी नोट किया आपने, जैसे ना आंतों में ना गैस का गोला घूम रहा है और उसके ना साउंड्स होते हैं, गड़ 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 के जैसे साउंड्स आती हैं। बहुत सीवियर केसेस रहते हैं दोस्तों, गैस इतनी तंग करती है। रंबलिंग साउंड्स इन द इंटेस्टाइन्स, 3 इंपॉर्टेंट मेडिसिन हैं। फर्स्ट इज लाइकोपोडियम, बहुत बेहतरीन रिजल्ट्स 30 सी में दे सकते हैं। सेकंड इज नैट्रम सल्फ्यूरिकम, नैट सल्फ, अगेन 30 सी, स्मॉल पोटेंसी में दें, 2 से 3 बार दें, राहत मिलती है। एंड थर्ड इज कार्बोवेज, कार्बो वेजिटेबल इज अगेन एन एक्सीलेंट मेडिसिन, जहां ना रंबलिंग साउंड्स आती हैं पेट में, जैसे गैस के गोले घूम रहे हैं। दोस्तों अब मैं जो लक्षण की बात करूंगा ना, ये एक भयंकर रूप ले सकता है और ये बहुत कॉमन है। बड़े बुजुर्गों में अक्सर देखा गया है, लेकिन बच्चों में भी ऐसा हो जाता है। कई बार ना गैस इतनी बन जाती है कि ना बर्प्स आते हैं, ना डकार आते हैं, ना फ्लैटस पास होता है, ना गैस पास होती है। जैसे अंदर ना वी कॉल इट इन कॉमन लैंग्वेज डक गया, अंदर जैसे बंद हो गया, कोई निकासी नहीं मिल रही उसको, गैस अंदर ही भरी पड़ी है और साथ में ना कॉन्स्टिपेशन हो रहा, कब्जी भी रह रही है, स्टूल नहीं आ रहा। ऐसा मतलब इट इज़ वेरी डिफिकल्ट कंडीशन, जिस पे बीतती है वही जानता है। 2 इंपॉर्टेंट दवाएं यहाँ आती हैं। फर्स्ट इज ऑरम मेटालिकम, ऑरम मेटालिकम जो है ना 30 सी में दें, 2 से 3 बार दें, राहत मिलती है। देखिए बहुत सीवियर कंडीशन का रूप ले सकता है ऐसा सिम्टम, ऐसा लक्षण जो है। सेकेंड इंपॉर्टेंट मेडिसिन अपने पास रखें, दैट इज सल्फर। सल्फर अगेन जैसे अगर सडन हुआ ना, या अचानक से हुआ, 1 बार हुआ, 2 बार हुआ, 30 सी में 1 से 2 डोज दें, रिलीफ मिलेगा। ज़्यादा लंबा चलाने की जरूरत नहीं पड़ती सल्फर को। लेकिन अगर पुरानी तकलीफ है तो 200 सी में जस्ट 1 डोज, वेट फॉर द रिजल्ट्स, राहत मिलती है। और फाइनली दोस्तों एक और बहुत कॉमन लक्षण ये रहता है कि जैसे हमने कुछ खा लिया ना, तो खाना खाने के तुरंत बाद जैसे ना डकार आएंगे, बेल्चिंग रहेगी, बर्प्स आते हैं, लाउड ऊंची से जोर से डकार आते हैं, लेकिन गैस जो बनी है ना उसमें कोई राहत नहीं है। मैग्नीशिया फॉस्फोरिका, मैगफॉस्ट विल हेल्प अस हियर। इसके बहुत बेहतरीन दवा है, इसकी अलग से जरूर चर्चा करूंगा मैं। आई विल कीप इन माइंड टू हैव अ डिटेल डिस्कशन ऑन मैगफॉस्ट। मैग्नीशिया फॉस्फोरिका के और थोड़े से सिम्टम्स इसके साथ जुड़ते हैं, वो समझें। इसमें ना पेट में जो गैस बनती है ना, वो एक फ्लैचुलेंट जैसे ना कॉलिक का रूप ले लेती है, दर्द करता है, मरोड़ उठते हैं, बंदा आगे को बेंड करता है, जैसे डबल बेंड करेगा उसको रिलीफ मिलेगा। पेट में इतना दर्द करती है ये गैस, डकार आने से कोई रिलीफ नहीं मिलता और गैस इतनी बनती है ना, पेट इतना फूल जाता है कि जैसे हमको ना अपने कपड़े लूज करने पड़ते हैं अराउंड द वेस्ट, सो दैट कुछ राहत मिले। ठीक है, गैस भी बहुत पास करता है बंदा, फ्लैटस बहुत आते हैं। मैग्नीशिया फॉस्फोरिका 30 सी में दें, कंटिन्यूसली दें, रिलीफ मिलेगा।
दोस्तों ये तो थे कुछ जनरल सिम्टम्स, कुछ कॉमन जैसे ना साधारण से लक्षण जो अक्सर हम अपने घरों में देखते हैं, खुद के साथ भी बीतती है हमारे साथ। तो ये कुछ दवाएं अपने पास ज़रूर रखें। पोटेंसी डोजेज मैंने आपके साथ शेयर की है, आशा करता हूँ आपको इसका ज़रूर फ़ायदा पहुंचेगा। इसके अलावा और भी बहुत से ऐसे सिम्टम्स हैं जो आप महसूस करते होंगे। यू डू मेंशन द कमेंट सेक्शन, आप मुझे मैसेज भी कर सकते हैं, मैं उसका जवाब नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर डालूंगा। टू गुरु नानक केयर्स फॉर मोर सच इंफॉर्मेशनल वीडियोज़। विशिंग यू अ वेरी इम्प्रूव्ड डाइजेशन हैंसफोर्थ, है ना। अपने हाजमे को तंदुरुस्त रखें, जुड़े रहें गुरु नानक केयर्स के साथ। जल्दी मिलेंगे दोस्तों अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखें, टेक केयर, गॉड ब्लेस।